इसने खोल के हो रहा है। एक पेशेंट आया है मिरर से, तो जानते हैं उनको क्या तकलीफ है। सो आई हैव अ पेन ऑन माई नेक। यहाँ पर मुझे बहुत पेन है, मेरा पूरा शोल्डर स्टिफ है। सो व्हेन आई कैन नॉट मूव इट बैक, तो बहुत दुखता है अगर मैं करती तो। एंड लोअर बैक में भी बहुत पेन है। एंड माई लेग्स यहाँ पर थाइस पे पीछे अच्छा। आई हैव अ पेन। अगर मैं मांडी डाल के भी मुझे मांडी डालने नहीं जमता। इट टेक्स टाइम फॉर मी टू फोल्ड माई लेग्स। एंड आपको हेडेक्स होते हैं? बहुत हेडेक्स होता है। आई गॉट माइग्रेन, तो मुझे अच्छा। बहुत यहाँ से पूरा ये है ना, ये लेफ्ट साइड पूरा पेन करता है, दिस एंटायर थिंग। सो इवन माई हैंड पेन समटाइम्स। अच्छा। एंड आपका ये शोल्डर कितना ऊपर जाता है? इतना ही। एंड ये वाला ऊपर जाता है। अच्छा, वो करिए। ये बहुत दुख रहा है उधर। अच्छा अच्छा। और पीछे तो बिल्कुल भी नहीं जा पाता, बहुत दुखता है मुझे पीछे करने। पीछे नहीं पीछे नहीं जाता। एंड आप बैंड करके देखिए, आप लोअर बैक में आ रहे हैं? हाँ, लोअर बैक पे से ठनक मारता है। आउच। इतना ही जा रहे हैं ना? हाँ ठीक है, ओके। फिर शुरू करें। हम्म। ओके, ब्रीद इन, ब्रीद आउट, पूरा भार। ब्रीद इन, ब्रीद आउट, लूज। वो कैसे रखना है? हाँ, ये कंफर्टेबल है। ये कंफर्टेबल है ना? हाँ। बस रिलैक्स एकदम। बॉडी रिलैक्स। बोल सकते हो हम सब, कितना ऐसा नहीं कि वीडियो चल रहा था आप चुप रहो। नहीं, हश। बड़ा अच्छा लग रहा है। अच्छा लग रहा है? हाँ। आपको लग रहा है जैसा जब भी रिएक्शन आ रहा है ना, बिंदास दो। हाँ। ये देखिए, ये दिख रहा है ऊपर नीचे लेफ्ट पे थोड़ा सा फर्क है, आधा इंच का। हाँ। ये क्योंकि आप ये पैर पे ज़्यादा वजन देते हो ना, उस वजह से। तो हाँ, यहाँ क्योंकि मेरा राइट लेग पे ऑपरेशन हुआ है, तो मुझे होता नहीं है ज़्यादा उस पर प्रेशर डालने। सो लेफ्ट में मैं ज़्यादा डालती हूँ। इवन वाइल जिमिंग मेरा लेफ्ट पे ज़्यादा ही रहता है, व्हेनेवर आई एम वर्किंग आउट ऑल्सो। अच्छा। तो राइट में ये जो नी है ना, वो मुझे ज़्यादा बेंड करने नहीं होता, मैं नील डाउन नहीं कर सकती हूँ, तो वो पूरा नम नम फील होता है मेरा नी। Okay. ऐसा। इसलिए लेफ्ट पे आपका गैप थोड़ा कम हो गया है। हाँ। एकदम रिलैक्स। हल्का लूज। तो कुछ हुआ ही नहीं है। थोड़ा सा हाँ, अब हुआ। रिलैक्स। ये देख, अभी पैर मेरे स्ट्रेट हो गए। पहले कम थे, छोटे छोटे। पेन हो रहा है? हाँ, पेन हो रहा है। कोई नहीं, बस थोड़ा ही। हाथ टाइट करो ऐसे। क्रूज। कुछ फील हो रहा है अंदर। एकदम रिलैक्स। आपको माइग्रेन में भी हेल्प करेगा, क्योंकि ब्लड सप्लाई जो माइग्रेन के ब्लड सप्लाई के वैसे ही माइग्रेन होता है, जब ब्लड सप्लाई कम होता है। लूज लूज लग रहा है अचानक से। मुझे अंदर से गुदी गुदी फील हो रहा है। क्योंकि वो ब्लड जा रहा है ना, तो आपको अच्छा फील हो रहा है। ब्लड जा रहा है वहाँ पे, ब्लड रश चालू हुआ। नींद आ रही है मुझे। अभी और नींद आएगी आपको, सुलाई देते हैं हम। रिलैक्स रखिए एकदम।
ऐसे ना खोल के ऐसा लग रहा है मेरा एक और वो एक बोन या कुछ दरवाजा होता ना वो खुल गया खुल गया हो एंड सारी ब्लड चालू हो गए। राइट एकदम आपको- अच्छा फील हो रहा है। हश। बेबी बाइक पे गिरा मत देना मैं अगर सो गई तो। पूरा गला से एकदम फ्री हो गया। आज अच्छे से काम कर पाऊंगी। एकदम रिलैक्स। Scary. अच्छा क्लिक था ना? हेवन में हूँ मैं। ये क्या आपको ये लोअर बैक में भी हेल्प करता है जब क्योंकि Okay. सारी जॉइंट्स को अलाइन करना जरूरी अभी है। नी भी आई थिंक अच्छा है इनका। नम है मेरा। बस। They're relaxed. Hush. I have no words to say. Hi. बीबी मेरे को तेरी बात नहीं सुनाई देती ना, अभी सुनाई देगी। तुम्हारे मन में क्या चल रहा है वो भी सुनाई क्या? बहुत ऊंचा सुन रहे हैं। हमने कहा जो कुछ मन में कुछ बोल रहे हैं ना उल्टा सीधा कुछ। एकदम सुनाई देगा मुझे। हाँ ओह, बहुत लाउड था। हाँ लेफ्ट साइड ना। हम्म। जिम ट्रेनर पता है मेरे को 2 हफ्ते से कॉल कर रहा है आपका कि जिम मैं ट्रेनर आपका ये हस्बैंड नहीं है? नहीं इससे सब जिम ट्रेनर को मना मुझे करो। नहीं चाहिए वो। नहीं चाहिए और आपको मेरे को ही मसाज मांगनी है। इसलिए मैं नहीं सिखाता हूँ कुछ नहीं। लॉकडाउन में ट्राई किया था। मेरे को ही पैर में हाथ दबाने पड़े। अरे अब ऐसे So भी ना scary. हस्बैंड को ना ट्रेनर नहीं बनना चाहिए भाई, क्योंकि Actually. वाइफ तो सुनने वाली है ही नहीं हस्बैंड। मैं सुनती हूँ मेरा तो उसी- कायरोप्रैक्टर की ये पेशेंट नहीं। ही है, हफ्ते में एक बार रोज की। अरे वो अभी टैटू बनाने के टाइम पे बोलती है मैं तेरी गर्लफ्रेंड हूँ, जब मेरी गर्लफ्रेंड थी वो, हम्म। तो बोलते मेरे को पेन हो रहा है, मशीन को थोड़ी ना पता तो मेरी गर्लफ्रेंड है। फिर भी रोती जा रही है। एकदम रिलैक्स। हाँ बॉडी एकदम लूज। ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट। ऐसा तो मैं भी कर सकता इसको। नहीं। ये क्या ना, ये पूरा स्पाइनल ट्रैक्शन बोलते हैं ऐसे इसको। लगा कि मेरी पूरी बॉडी की बोन्स इधर उधर हो ये ना पूरा स्पाइन आपका जो आखिरी सेक्शन हाँ। होता है ना, लास्ट बोन, वहां तक पूरे सब बोन को अलाइन कर देता है। 2 minutes please. You have to be there for 2 minutes अभी। सिर्फ लीन होना है पे, बॉडी लूज। Oh. Okay. Well done. निकाल दिया अब देखिए शोल्डर मूवमेंट करके हो रहा है। See, it's going behind. बैंड होके देखिए नीचे। अरे अभी तो मैं पूरा जा रही हूँ। पूरा जा रहे हो ना? हाँ नो पेन स्टिफनेस, एनी पेन, सब चेक नो कर लीजिए। नो स्टिफनेस
भाई तो नो कुछ भी नहीं। सबसे बेस्ट है ना मुझे पीठ वाला लगा था, पीठ वाला मतलब पीठ कौन और सा? हाथ, बिकॉज मेरे शोल्डर्स खुल गए थे अभी ना। जो शोल्डर के है वो हाँ नहीं उसके पहले अपने से शोल्डर प्रेस किया तो मेरा हाथ ऐसे करके समथिंग ऐसे कुछ वो तो बैक किया। वाला स्टार्टिंग वाला। हाँ अच्छा। तब भी, और ये वाला थोड़ा सा पेन हुआ, बट ये जो गला पे रख के खींचा है ना वो सबसे बेस्ट था, सबसे बेस्ट सबसे बेस्ट। एकदम ऐसे टटर बजता हुआ बट अच्छा था वो। चल के दिखा। अच्छा वॉक करिए। उसका हाथ देखो, शोल्डर देखो, जो शोल्डर था ना ये थोड़ा ऊपर डाउन था, अभी थोड़ा ऊपर है। शोल्डर ऊपर उठाओ। है ना कैसे जा रहा है? देख अब ऊपर जा रहा है, ऐसे लंबा फील हो रहा है मुझे, इधर से लंबी हो गई। मैं भी अच्छा हुआ उसका बैक पोजीशन स्ट्रेट। सी एक दो बार वापस आके ऐसे ठीक करूँगी। कुछ सेशन और लगेंगे हम्म। तो उससे क्या होगा पता है क्या, एवरी टाइम हम अभी जैसे अभी आपको एकदम अच्छा लग रहा है, हाँ। पहले आपको टाइम में से कितना था पेन एंड स्टिफनेस जो भी है, 10 में से मुझे ऑलमोस्ट 9 बोल दो, बहुत पेन एंड अभी आफ्टर सेशन कितना लग रहा है? 0 0 लग रहा है। 0 तब कैसा होगा पता है, कुछ दिन में ना ये फिर से थोड़ा थोड़ा रिवर्स आएगा कि आप अपने वापस अपने रूटीन में आ जाओगे, आप वर्क करोगे, आप जॉब करोगे, तो आपकी कैसे हड्डी आपकी जो पोजीशन चेंज की थी हड्डी ने, तो धीरे धीरे फिर से वो पोजीशन में आएगी। पर एवरी टाइम हम करते जाएंगे ना, जैसे थोड़े कुछ सेशन लगेंगे, 3 सेशन या 4 सेशन, डिपेंड करता है आपकी रिकवरी पे भी। हम लोग वो हिसाब से सेशन सजेस्ट करते हैं कि पेशेंट की रिकवरी भी किसकी फास्ट होती है, किसकी स्लो होती है, और कितना आप मेंटेन करते हो। जब हम आपको बोलेंगे कैसे आपको पोस्चर मेंटेन करना है, आप मेंटेन करोगे, थोड़ा होमवर्क रखोगे, हमें जो बोलेंगे वो तो जल्दी बेटर होगा। फिर एक बार धीरे धीरे वो बैक आपका जो बैक में जो हंच था, वो जैसे बैक का हंच कम होते जाएगा, धीरे धीरे नॉर्मल हो जाएगा ना, फिर कैसे काफ़ी टाइम तक वो रिलीफ हो जाएगा। ओवरऑल कैसा लगा? My experience as you 101%, you made me very comfortable. Second, your service is excellent. मतलब मुझे ऐसे फील नहीं हुआ weird सा और uncomfortable, and it's really nice. I feel so comfortable and so relaxed. Even अगर ऐसे मसाज भी लेते ना तो कैसे रिलैक्सेशन फील होता, वैसे फील हुआ मुझे फर्स्ट टाइम डॉक्टर के पास। लाइक लिटरली, वरना कोई इंजेक्शन देता है, कोई तलाई चढ़ा देता है, बट ये ज़्यादा बेटर था। इट वॉज रियली नाइस। आई विल रिकमेंड टू ऑल ऑफ माई फैमिली मेम्बर्स, ऑनेस्टली I have like patients in my family, so I'll surely recommend them because I'll give you 200 out of 100. It's amazing. आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज डू सब्सक्राइब, लाइक, शेयर एंड कमेंट And to our hit the channel bell icon. and hit the bell icon, the Cairo Physio Couple.